بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين والعاقبة للمتقين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں آپ کا میزبان محمد ابو بکر صدیق القادری الشاذلی پروگرام اوراد و وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ الحمدللہ اس پروگرام میں ہم قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کے روحانی مسائل کا حل بیان کرتے ہیں، جسمانی بیماریوں کا حل بیان کرتے ہیں۔ آپ اسکرین پہ دیے گئے نمبر پر کال کر کے اپنے مسائل کا حل معلوم کر سکتے ہیں۔ آج پروگرام کی ابتدا میں قرضے کی ادائیگی کے حوالے سے کروں گا، کیونکہ پچھلے پروگرامز میں ہمارے بھائی اور بہنوں نے، بہت لوگوں نے کوشچن کیا کہ قرضہ زیادہ ہو گیا، اس کو کس طرح ادا کیا جائے۔ الحمدللہ قرآن و سنت میں اس کا پورا حل موجود ہے۔ قرضے کی ادائیگی کے لیے اولیاء کرام نے، علماء کرام نے مختلف وظائف بیان کیے۔ قرآنی وظیفہ ہے کہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 اور 27، اگر فجر کے بعد، یہ آیت ہے اللہم مالک الملک سے لے کر بغیر حساب تک، اگر اول و آخر درود پاک پڑھ لیا جائے اور فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ اس کا ورد رکھا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے قرضے کو دور فرما دیتا ہے۔ اس کا ایک دوسرا طریقہ بھی علماء کرام نے، مفسرین کرام نے بیان فرمایا، تفسیروں میں آتا ہے کہ اگر عشاء کے بعد جو آخری 2 نوافل ہوتے ہیں، ان نوافل میں اگر ان دونوں آیتوں کو، یعنی 26ویں اور 27ویں آیت کو 10-10 مرتبہ ہر رکعت میں پڑھا جائے تو اللہ جل شانہ ہر قسم کے قرضے کو ادا فرما دیتا ہے۔ اسی طرح بعد نماز فجر اگر انسان درود پاک پڑھے، اور خاص طور پہ ایک درود جو علماء نے بیان کیا، اللہم صلی علی سیدنا محمد و عطرتہ بعدد کل معلوم لک، اس درود کو 100 مرتبہ پڑھے اور اس کے بعد 500 مرتبہ یا منعم کی تکرار کرے تو اس سے بھی قرضے کی ادائیگی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر روزانہ سورہ نصر کو 40 مرتبہ پڑھا جائے اسی نیت سے کہ میرا قرضہ ادا ہو جائے، اور اول و آخر 11-11 مرتبہ درود پاک پڑھا جائے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ بھی قرضے کی ادائیگی کے لیے ہے۔ یہ مختلف وظائف میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ جو کوئی ساروں پہ عمل کرنا چاہے تو سب پہ عمل کر سکتا ہے، کوئی بعض پہ عمل کرنا چاہے تو بعض پہ عمل کر سکتا ہے۔ اسی طرح ہر نماز کے بعد اگر 100 مرتبہ قرآن کی آیت لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم کی تکرار کرے 100 مرتبہ ہر نماز کے بعد تو یہ بھی قرضے کی ادائیگی میں بہت مفید ہے۔ اسی طرح فجر، ظہر، عصر، مغرب کے بعد 25 مرتبہ اور عشاء کے بعد 125 مرتبہ ایک دعا جو حدیث شریف میں وارد ہوئی، اس کا اگر ورد کرے انسان، وہ دعا میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، اللہم اکفنی بی حلالکا ان حرامکا وغننی بی فضلکا عمن سواک، اس کا تکرار کرے تو اللہ تعالیٰ قرضے کو ادا کر دیتا ہے۔ تو اسی دوران ہمارے پاس ایک کالر ہیں، دیکھتے ہیں کون ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولوی صاحب، میں نے آگے بھی ایک دفعہ کال کی تھی، آپ نے مجھے جواب نہیں تھا دیا۔ اچھا، میرے بہن، آپ مہربانی کر کے آج مجھے جواب دیں، میں بہت پریشان ہوں۔ جی فرمائیے۔ جی، میرا خامد جانا تھا، چاہتا تھا باہر، نہ فوج کے ذریعے جانا چاہتا تھا باہر۔ جی جی۔ تو آج میں نے کسی سے کال کی، وہ کہہ رہا ہے کہ 15,000 روپے وظیفہ دے، آپ کی دیکھا کسی نے روکا ہوا ہے آپ کی بندش کر کے، تو پلیز آپ مجھے بتا دیں۔ دوسرا میرا مسئلہ یہ کہ آپ آج ہی بتائیں مجھے کہ وہ باہر جائیں گے یا نہیں فوج کے ذریعے، 5 سال ہو گئے وہ بھائی جانا چاہتا ہے۔ اچھا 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 جی۔ تو دوسرا میرا بیٹا فیضان ہے، وہ بہت تنگ کرتا ہے، بہت بولا، اس کا نام جو ہم نے رکھا ہوا سارے کہتے ہیں اس کا نام ٹھیک نہیں، فیضان۔ جی جی، بہت ضدی ہے، اور میرے خاوند کے بارے میں پلیز بتا دیں۔ جی، میں بہن عرض کرتا ہوں۔ دیکھیں بہن نے ہم سے کوشچن کیا اپنے خاوند کے حوالے سے کہ باہر جانا چاہتے ہیں، رکاوٹ آئی ہے، کیا وہ جائے گا یا نہیں جائے گا؟ تو اس بات کو میں کلیئر کرنا چاہوں گا۔ دیکھیں، اس قسم کے سوالات کرنا جن کا تعلق مستقبل سے ہے تو یہ قرآنی حکم کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واضح فرما دیا کہ غیب کا علم اللہ کے پاس ہے، اور علماء کرام لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے عطا فرمایا، جسے قرآن کی آیتوں سے ثابت ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر کرم سے اولیاء کرام کو علم ہوتا ہے، لیکن ان کو بھی اجازت عموماً نہیں ہوتی ہے کہ لوگوں کے سامنے غیب کی باتیں کریں۔ وہ تو بہن کا یہ کوشچن درست نہیں ہے، اس قسم کے کوشچن سے اپنے آپ کو روکیں، کیونکہ یہ سوال کرنا بھی جائز نہیں ہے اور اس کا جواب بتانا بھی جائز نہیں ہے۔
हाँ उनका काम रुका हुआ है, तो इंशाल्लाह ताला उस काम के रुकावट के लिए हम बता देते हैं कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 137 का आखिरी हिस्सा, फ़सयकफ़ीकहुमुल्लाहु वहुव समीउलअलीम। ये ईशा के बाद 180 मरतबा पढ़ें, उसको बाकायदा उसके विरद में जारी रखें, इंशाल्लाह तबारक ताला इसकी बरकत से काम हो जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि उनका बेटा फैज़ान है, वो ज़िद्दी है, तो बच्चे अगर ज़िद्दी हों तो उसके उसका वजीफ़ा ये है कि बच्चे के सोने के बाद उसके सरहाने खड़े होकर हल्की आवाज़ में ये या शहीदु 29 दफ़ा पढ़ा जाए और बच्चे पर दम कर दिया जाए, और उसके बाद ये अमल 19 दिन जारी रखा जाए, तो अल्लाह ताला के इसमें मुबारक की बरकत से उसकी वो ज़िद ख़त्म हो जाती है। हमारे साथ दूसरे कॉलर देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी, फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी बहन। जी मैं अपने बच्चे के बारे में बोलूँ, उसको झूठ बोलने की बहुत आदत है अच्छा, और मैं उसको ट्रस्ट नहीं कर पा रही। बच्चे को झूठ बोलने की आदत है, आप ट्रस्ट नहीं कर पा रहे। आप कहाँ से बात कर रही हैं मेरी बहन? मैं बाहर से बात कर रही हूँ, अपना नाम नहीं बताना चाहती। आज नाम मैंने पूछा भी नहीं आपसे। चलें जी, बच्चे को झूठ बोलने की आदत है तो उसके आदत को ख़त्म करना चाहती हैं। चलें इंशाल्लाह ताला। और अगर हमें आपसे लाइक रास्ता करना हो ऐसे तो कैसे कर सकते हैं? अच्छा, तो मैंने आप कनाडा से बात कर रही हैं, बहरहाल रब्ता करना तो कंट्रोल रूम से आप रब्ता कीजिए, तो इंशाल्लाह ताला वो आपको बता देंगे किस तरह रब्ता मुमकिन है। मैं आपके बच्चे की झूठ बोलने की आदत के हवाले अर्ज़ करता हूँ इंशाल्लाह तबारक ताला, अल्लाह ताला फ़दल फरमाएगा, करम फरमाएगा। देखिए बहन ने बच्ची के झूठ बोलने के हवाले से पूछा, तो बच्चों को ये आदत पड़ जाती है बाज़ुकात, तो इसमें माँ बाप को बड़ी एहतियात करनी पड़ती है, वो ख़ुद भी अपने किसी अमल से झूठ का सहारा ना लें। तो बहरहाल इस बच्चे की हिदायत के लिए ये एक तो वजीफ़ा मैंने जो अभी बताया या शहीद का अभी मैंने ज़िक्र किया था बच्चे की ज़िद के हवाले से, तो उसको भी इंसान इस्तेमाल कर सकता है कि बच्चे के सोने के बाद उसको वही उसके सराहने खड़े होकर 29 मरतबा या शहीद पढ़ा जाए और 19 दिन तक ये अमल किया जाए, तो इंशाल्लाह उस बुरी आदतें छूट जाती है इससे। तो मैं आपके सामने अर्ज़ कर रहा था कर्ज़े के हवाले से, और कर्ज़े के हवाले से कुछ वज़ाइफ में जिक्र कर रहा था। हमारे साथ एक और कॉलर है, देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम जी। हाँ जी जी बहन। हाँ जी मोदी साहब, मैं ये बात करना चाहती हूँ कि मैं हम परेशानियाँ टेंशन बहुत ज्यादा है जी, और दूसरा ये है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती, जरा मुझे कुछ वज़ाइफ में कुछ बता दें। अच्छा तबीयत में क्या खराबी होती है मेरी बहन? ऐसी तबीयत रोज ऐसे तबीयत खराब हो जाती है। और तबीयत खराब होने से क्या मुराद है? सर में दर्द होता है, पेट में दर्द होता है, क्या होता है आपको, वो मैं कैफियत मालूम करना चाह रहा हूँ। अच्छा नहीं, वैसे कुछ ना कुछ जिस्म में दर्द शुरू हो जाती है, कुछ ना कुछ हो जाता है, और वैसे परेशानियां भी बहुत हैं गर्मी। अच्छा, तो आपका नाम? आप तहमीना मेरा नाम है, और जहूर बीबी मेरी वालदा का नाम है। तहमीना बिनते जहूर बीबी। चलें ठीक है इंशाल्लाह ताला, अल्लाह ताला आपकी परेशानी को दूर फरमाए, फजल फरमाए, करम फरमाए। देखते हैं जरा आपको मैं वजीफा अर्ज करता हूँ इस हवाले से। हाँ देखें मेरी बहन, आप अपनी इस परेशानी के लिए एक तो ये कि दुरूद शरीफ, जिसके बारे में उलमा ने फरमाया हदीस शरीफ से साबित है, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, तो दुरूद शरीफ की आप कसरत करें, कोशिश करें कि 313 मरतबा दुरूद पाक पढ़िए, तो इंशाल्लाह ताला उसकी वजह से इंसान की तमाम तकालीफ परेशानियाँ दूर हो जाती है। और जो आपने कहा कि आपकी तबीयत में ख़राबी पैदा होती है, तो उसमें उसके हवाले से देखें नबी अलैहिस्सलाम की एक दुआ है, तो उस दुआ को अगर आप आदि बनाएंगी तो इंशाल्लाह ताला मैं दुआ अर्ज़ करता हूँ। इतने में हमारे पास एक कॉलर, देखते हैं कौन है। सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, फरमाइए जी। मैंने अपने बेटे के मुतालिक पूछना है कि उसका कारोबार कोई बिल्कुल नहीं है, बहुत मुसीबत है। तो उसका ये कि उसकी बीवी भी काम करती है, उसकी बीवी का ट्रांसफर हो गया है उधर इंडिया में, अब वो वहाँ चली जाएगी, ये यहाँ रहेंगे, ये कुछ घर भी मतलब उनका भी कर जाएगा। अगर उसको कोई नौकरी वगैरह काम मिल जाए तो बेहतर हो सकता है। अच्छा जॉब वगैरह नहीं है बेटे के पास आपके? हम्म, ठीक, चलें ठीक है इंशाल्लाह मैं अर्ज़ करता हूँ इसके हवाले से। तो
तो वो मैं दुआ बता रहा था पर तबीयत की ख़राबी के हवाले से, नबी अलैहिस्सलाम की बड़ी प्यारी दुआ है, आदमी उस दुआ को पढ़े तो अल्लाह ताला महफूज फरमाता है, वो है आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामाती मिन गदबिही व इक़ाबिही व मिन शर्र इबादिही व मिन हमज़ातिश्शयातीन अन यहदुरून। इस आयत तैयबा को रात को सोते वक्त चार मरतबा अपने सीने पर हाथ रख के आप पढ़ के दम करके सो जाएँ बगैर बात किए। उसके अलावा जब भी आपकी तबीयत में ख़राबी महसूस हो तो आप उसको इस दुआ का तकरार कीजिए, तो इंशाल्लाह ताला इस दुआ की बरकत से हर शर से बंदा महफूज होता है। बहन ने कहा कि बेटे का कारोबार बिल्कुल नहीं है, जॉब भी नहीं उसके पास। तो देखिए फराखी रिस्क के लिए बड़े बहुत प्यारे प्यारे वजीफ़े हैं। खुद कुरान मजीद फुरक़ान हमीद ने एक वजीफ़ा हमें अता फ़रमाया कि जिसको रिस्क की तंगी है और दीगर मामलों में परेशानी है तो अल्लाह ताला ने फरमा कि इस्तग़फ़िरू रब्बकुम, तुम अपने रब से इस्तग़फ़ार करो। एक तो है कि अपने पाँच नमाजों की पाबंदी करें और अस्तग़फ़िरुल्लाह या अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह कहने की आदत डालें और कसरत से पढ़ें। यह तो ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा है, ख़ुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इसको पढ़ा करते थे। आप ख़ुद फरमाते मैं एक दिन में 70 या उससे ज़ायद इस्तग़फ़ार करता हूँ और एक रिवायत के मुताबिक कि मैं 100 मरतबा दिन में इस्तग़फ़ार करता हूँ। तो हम लोगों को तो ज़्यादा ज़रूरत है। हमारे साथ कॉलर देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी भाई फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। जी जी फरमाइए। हमारा सवाल ये है कि सर ये तो हमारे जो है हम हाँ मेरे भाई अपने टीवी का वॉल्यूम आप बंद कर दें, उसकी वजह से आपको परेशानी हो रही है, आपकी आवाज़ लौट के आपके पास जा रही है, उसको बंद करके मुझसे बात करें टीवी के वॉल्यूम को। बात कंपनी में हम लोग जाते हैं, वहाँ पे जो अक्सर लोग जो है गैर मुस्लिम होते हैं। कहाँ जाते हैं? कुछ हम बात कंपनी में हम लोग अक्सर जा रहे हैं। अच्छा। तो कुछ हमारी कंपनी में आते हैं, हमारे ऑफिस में आएंगे, वो हमें अस्सलाम वालेकुम कह देते हैं। जी जी। कुछ में हम जाते हैं, हम उनको मालूम नहीं है, हम उनको अस्सलाम वालेकुम कहते हैं। जी जी। दूसरा जो है दूसरा सवाल ये है कि ताई का जो है कि भतीजे के साथ निकाह हो सकता है या नहीं हो सकता? किसका निकाह किससे? हमारा जो है ताई जो है अच्छा, की जी, जी, जो है जी, उसका जी, उसके भतीजे के साथ निकाह हो सकता जी, है जी, ताई का निकाह भतीजे से। ठीक है इंशाल्लाह ताला मैं आपको इन सब सवालात के जवाब देता हूँ। एक वर्क ब्रेक का वक्त हुआ, आप इंतज़ार कीजिएगा, दोबारा हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं प्रोग्राम औरादो वज़ाइफ़ और आपके क्वेश्चंस का मैं जवाब देता हूँ शरीयत की रोशनी में, कुरान सुन्नत की रोशनी में। हमारे पास क्वेश्चन आया था एक बहन का कि उनके बेटे को जॉब नहीं मिल रही है, तो मैंने उन्हें मशवरा दिया था कि वो इस्तग़फ़ार की कसरत करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और इस्तग़फ़ार की कसरत से अल्लाह तबारक व तआला माल में इजाफ़ा फरमाता है, अल्लाह ताला औलाद बेटे अता फरमाता है, बागात लगाता है, अपनी रहमत की बारिशें बरसाता है। सिर्फ इस इस्तग़फ़ार की फजीलत इतनी है। एक भाई ने क्वेश्चन किया था कि कंपनियों में जाना होता है, वहाँ पर गैर मुस्लिम मिलते हैं तो वह हमें आदतन सलाम कर देते हैं, तो उसका हम क्या जवाब दें? देखें हदीस करीमा में आता है कि अगर कोई गैर मुस्लिम आपको सलाम करें तो आप उसको वालेकुम कहें, यानी वालेकुम तुम पर भी, जो चीज़ तुमने मेरी तरफ भेजी है तो अगर सलामती भेजी है तो तुम पे सलामती। तो हमारे साथ एक कॉलर इंशाल्लाह दूसरे सवाल का जवाब हम का देते हैं, देखते हैं यूके से हमारे साथ एक कॉलर है, देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरे बहन। जी भाईजान, बेटे का नाम है मोहम्मद जहांजेब। मोहम्मद जहांजेब जी। जी जी। तो थोड़ा काफी टाइम में परेशानी है, मतलब जहाँ कहीं भी रिश्ता देखते हैं ना तो बस काम नहीं होता। अच्छा अच्छा, आपका नाम क्या? शाहीन, शाहीन अख्तर। चले इंशाल्लाह मैं इसका वजीफा बताता हूँ, रिश्ता नहीं होता। जी इंशाल्लाह मैं बताता हूँ अभी। मोहम्मद जहांजेब बिन शाहीन अख्तर। अच्छा देखिए, इससे पहले भाई ने जो क्वेश्चन किया था कि ताई का निकाह भतीजे से होता है, हो सकता है। देखिए यहाँ पे ताई का निकाह भतीजे से मुराद ये कि मियाँ का जो सगा भतीजा होगा उससे हो सकता, नहीं हो सकता। तो इसका शरी हुक्म ये है कि अगर मियाँ
तलाक दे दे खुदा ना खास्ता और इसकी इद्दत गुजर जाए तो फिर उससे निकाह हो सकता है, या माज़ल्ला खुदा ना खास्ता उसका इंतकाल हो जाए तो फिर उसकी इद्दत गुजर जाए तो फिर उस भतीजे से निकाह हो सकता है। यानी ये अस हकीकतन सगा भतीजा मियाँ का होता है तो इसलिए ताई लग रही है उसकी, क्योंकि अगर उस खातून का अगर सगा भतीजा होता तो फिर ताई नहीं लगती, तो फिर तो ये उसकी चची लगती हैं या फूफी लगती हैं, इस तरह रिश्ता बनता है। तो मोहम्मद जहाँज़ेब के बारे में पूछा कि उनका रिश्ता नहीं होता है, तो देखें मैं इंशाल्लाह इसका जवाब देता हूँ। हमारे साथ कॉलर है, देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं अब्दुल रशीद सऊदी अरब से बात कर रहा हूँ जी। एक तो मेरे को ये है ना जी, मैदे का प्रॉब्लम है बहुत ज्यादा, काफी अरसे से दवाई खा रहा हूँ, कुछ फायदा नहीं हो रहा। अच्छा अच्छा अच्छा। और दूसरा ये है जी कि मेरे घर में भी, घर वाली को और मेरे को भी जिस्मानी कई बीमारियां लाइक हैं, और मैंने ये जो आपने पिछले प्रोग्राम में बताया था कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं मिल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से पढ़ना है तो वो मैंने किया, लेकिन शायद आपसे इजाजत नहीं ली, इससे मेरे को शायद कोई फायदा नहीं हुआ। अच्छा ठीक है, इंशाल्लाह तआला अब्दुल रशीद भाई मैं आपके जवाब में अर्ज़ करता हूँ। तो जहाँज़ेब के लिए जो उनके लिए वजीफ़ा ये है कि सूरह यासीन की आयत नंबर 36 आयत नंबर 36 को इशा के बाद 41 टाइम्स पढ़ें, और बेहतर तो ये कि मोहम्मद जहाँज़ेब ख़ुद पढ़ें, इसके अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ें इशा के बाद, नमाज़ों की पाबंदी करें। और अगर वो नहीं पढ़ सकते, कोई ऐसी मजबूरी है, तो उनकी वालिदा इनके लिए पढ़ सकती हैं, लेकिन इस अमल को कंटिन्यू रखा जाए तो इंशाअल्लाह ताला इसको मैंने बहुत लोगों को दिया, अल्लाह के फजल करम से सब के काम बने हैं, लेकिन इसकी कंटिन्यूटी शर्त है, तो कंटिन्यूटी के साथ किया जाए। फिर अब्दुल रशीद साहब ने कहा कि मैदे का प्रॉब्लम है, तो देखें मैदे के प्रॉब्लम के लिए कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की सूरह क़दर है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, ये हर खाने के बाद 3 दफ़ा पढ़ के अपने पर दम कर लें या थोड़े पानी पर दम करके वो पानी पी लें, तो इसको मुसलसल जारी रखें, कम से कम 21 दिन इस अमल को जारी रखें, तो अल्लाह ने चाहा तो ये मैदे का प्रॉब्लम इनका दुरुस्त हो जाएगा। फिर उन्होंने कई बीमारियां बताई हैं, तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह वाला जो मैंने बताया था अमल किया, तो उसको दोबारा कर लें इंशाल्लाह ताला। और उसके अलावा अगर करना चाहते हैं तो चूँकि सऊदीया में है, किसी चश्मे का पानी ले लें, कुएँ का पानी ले लें, या जमज़म ले लीजिए और उस पर जो है 70 मरतबा सूरह फातिहा, 70 मरतबा आयतुल कुर्सी और 70 मरतबा कुल हुव अल्लाह शरीफ और 70 मरतबा सूरह फलक और 70 मरतबा सूरह वन्नास, ये पढ़ के उस पर दम करें और उस पानी को इस्तेमाल करते रहें मुस्तकिल। तो बुजुर्गान दिन फरमाते हैं कि जैसी भी बीमारी हो अल्लाह तबारक व ताला इस मुकद्दस कलाम के तो फिर उनकी बीमारी को दूर फरमा देता है। हमारे साथ एक कॉलर देखते हैं कौन है। सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। सर मैं नासिर बात कर रहा हूँ सखन डिस्ट्रिक्ट नवाबशहर से। जी नासिर भाई, सवाल मेरा जो है वो मेरे अपने बारे में ही है कि मैं कई अरसे से जो है जॉब के लिए जो है वो अप्लाई करता हूँ, मगर गवर्नमेंट जॉब तो मिल नहीं सकी, लेकिन उसके बाद जो भी प्राइवेट जॉब मुझे मिलती है वो कुछ अरसा रहती है, 2-4 महीने, 6 महीने, 8 महीने, उसके बाद वो मुझसे जो है वो जवाब मिल जाता है कि भाई आप के लिए यहाँ पर गुंजाइश नहीं है, तो आप मुझे कोई रहनुमाई कर सकते हैं। उसके अलावा एक और है कि मुझे कर्ज जो है ना वो बड़ा, मतलब जो है ना वो बढ़ता जा रहा है, तो उसके हवाले से। ठीक है नासिर भाई, मैं अर्ज करता हूँ। तो वैसे मैंने कर्ज के हवाले से वजीफे अभी प्रोग्राम के इब्तिदा में बताए हैं। हमारा ये प्रोग्राम कल इंशाअल्लाह तबारक तआला 1 बजे रिपीट किया जाएगा, तो उस प्रोग्राम को आप देख सकते हैं। उसके अलावा ये 2 दिन बाद या 1 दिन बाद इंशाअल्लाह ताला ARYQ TV की YouTube पे जो वेबसाइट है उस पे भी ये प्रोग्राम अपलोड होता है, Facebook पे भी ये होता है, तो आप वहाँ पे भी जाके भी इसको दोबारा बल्कि बार बार सुन सकते हैं इस प्रोग्राम को। और तो वजीफ़े मैंने इब्तदाई में कर्ज़ के हवाले से बताए हैं। तो दूसरा ये कि उनको जॉब नहीं मिल रही है, तो देखें इसके हवाले से बाज़ रुकावटें होती हैं, कुछ ऐसे मामला होते हैं जिन इंसान को समझ में नहीं आते। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला के कलाम में बहुत ताकत है, कुरान मजीद फरकान हमीद की सूरह यूनुस की आयत नंबर 81 और 82, इन दोनों आयतों को रोज़ाना 40 मरतबा या 41 मरतबा पढ़ें और पानी पे दम करके पी लें, लेकिन इसको कंटिन्यू रखिए, इंशाअल्लाह तबारक व तआला इनकी बरकत से आपको जॉब भी मिलेगी। फिर ये कि या हक या मुमीतू,
ये अल्लाह तबारक ताला के दो नाम हैं। अगर इनको आप तकरार करें और रोज़ाना हज़ार मरतबा इन दोनों अस्मा को पढ़ें तो इंशाल्लाह जो भी बातिल चीज़ होगी तो हक़ की बरकत से ख़त्म हो जाएगी। तो इन दो वजीफ़ों को आप करेंगे तो इंशाल्लाह तबारक ताला आपके मसाइल हल हो जाएंगे। हमारे साथ कॉलर देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी बहन मुफ्ती साहब, मैं बहरीन से बात कर रही हूँ। बहरीन से बात, मेरे हस्बैंड का मसला है। जी जी फरमाइए। उनके उनके प्रॉब्लम हुआ अपने अरबाब के साथ, अपने कफील के साथ। तो उनके अरबाब ने उन पे केस करके उनको अरेस्ट करवा दिया। जी जी। अभी इसके लिए हम लोग बहुत परेशान हैं और बाद में उसके साथ मसालहत भी हुई और अरबाब के साथ मसालहत करके तो वो केस तो उसने वापस ले लिया। लेकिन ये है कि जेल में काजी के सामने कुछ ऐसा वो उन्होंने मामला। जी जी चैलेंज ठीक है मेरे बहन, मैंने मसला आपका सुन लिया है, आपकी लाइन ड्रॉप हो गई है, मैं इंशाल्लाह इसका हल बयान करता हूँ। देखें, किसी को भी नाजायज़ तौर पे क़ैद में बंद कर लिया जाए तो उसके लिए सूरह जुमा बहुत बेहतरीन है। सूरह जुमा की तिलावत की जाए रोज़ाना इसी नीयत के साथ कि अल्लाह ताला कैदी को क़ैद से रिहायत फरमा दे। और उसके अलावा फिर वो जो आयत तैयबा सूरह बकरा की आयत नंबर 137, इस आयत तैयबा को ईशा के बाद 180 मरतबा पढ़ें। कोई भी मुकदमात वगैरह के मसले हों और आप हक पर हों तो इंशाअल्लाह तबारक ताला इस आयत की बरकत से अल्लाह ताला आपको उन मुकदमात में सुरखरू करवाता है। तो ये दो बातें जो मैंने ज़िक्र किए इनको अमल में लाइएगा, इंशाअल्लाह तबारक ताला अल्लाह ने चाहा तो ये सारे मामलात हल हो जाएंगे। कर्ज़े के हवाले से हमारी गुफ्तगू हो रही थी इब्तदा में कि कर्ज़े के लिए क्या किया जाए। तो उसके लिए देखें, नबी अलैहिस्सलाम की एक दुआ भी है और हदीस शरीफ में आता कि किसी पर अगर पहाड़ों के बराबर भी कर्ज़ा हो तो अल्लाह ताला उस दुआ की बदौलत कर्ज़ों को उतार देता है। वो है आऊदु बिकलिमातिल्लाहि तम्माति, आऊदु बिकलिमातिल्लाहि तम्माति मिनल हम्मि वल हुज्न, व आऊदु बिका मिनल अज्ज़ि वल कसल, व आऊदु बिका मिनल जुबनि वल बुख्ल, व आऊदु बिका मिन गलबति दैन व कहरि रिजाल। 10 दफ़ा सुबह पढ़े, 10 दफ़ा शाम पढ़े, इंशाल्लाह कर्ज़ा दूर होगा। हमारे साथ कॉलर देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी भाई फरमाइए। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। जी जी फरमाइए। बालपुर से बात कर रहा हूँ, मंजूर अहमद। जी मंजूर भाई फरमाइए, खैरियत है? हजूर बात ये है, मेरे ऊपर कर्जा है इसलिए मैंने वजह पूछना है। अच्छा, कर्जे के हवाले से मैं आपको फिर रिपीट कर देता हूँ। हर नमाज में दुआ मांगता हूँ अल्लाह तबारक तआला मेरा कर्जा उतार दे। अल्लाह ताला आपकी दुआ को कबूल फरमाए, आपके कर्ज़े को दूर फरमाए। और नबी अलैहिस्सलाम भी इससे पनाह मांगा करते थे कर्ज़े के बोझ से। जैसी दुआ मैंने बताई थी, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊदु बिका मिनल हम्मि वल हुज्न, आऊदु बिका मिनल अज्ज़ि वल कसल, व आऊदु बिका मिनल जुबनि वल बुख्ल, आऊदु बिका मिन गलबति दैन व कहरि रिजाल। इसके आखिर में यही है कि अल्लाह मैं तुझसे कर्ज़ के गलबे से और लोगों के कहर से तेरी पनाह तलब करता हूँ। तो इस दुआ को जो मैंने पढ़ा है ये 10 दफ़ा सुबह, 10 दफ़ा शाम को पढ़ें। उसके अलावा अगर सूरह नसर को रोज़ाना 40 मरतबा ऐसी नीयत से पढ़ा जाए कि अल्लाह तबारक ताला मेरे कर्ज़ों को उतार दे, और अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पढ़ा जाए तो अल्लाह तबारक ताला उसके कर्ज़ों को दूर फरमा देता है। इसके अलावा और भी मैंने कई वज़ाइफ़ बताएँ इसी प्रोग्राम की इब्तदा में। तो आप हमारे प्रोग्राम को कल 1 बजे दिन में रिपीट देखिएगा, अगर उसमें ना देख सकें तो इंशाअल्लाह तबारक ताला फिर ये 1 दिन बाद YouTube पर हमारी वेबसाइट है ARYQ TV, उसके ऊपर औराद वज़ाइफ़ के नाम से अगर आप सर्च करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको ये प्रोग्राम मिल जाएगा। हमारी फेसबुक पे वेबसाइट है, तो पेज है हमारा इसी प्रोग्राम का, तो उस पर देखेंगे तो आपको प्रोग्राम मिल जाएगा। तो उसमें बहुत सारे मामलात हैं कर्ज़े के हवाले से। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगर आप वज़ाइफ़ को अमल में लाएँगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके कर्ज़ा उतर जाएगा। फिर दूसरी बात यह कि नबी अलैहिस्सलाम ने तो बहुत प्यारे प्यारे तरीक़े बताए हैं जिसके ज़रिए इंसान कर्ज़ों से निजात पा सकता है, तंगी से निजात पा सकता है, दीगर ऐसी चीज़ें होती हैं उनसे निजात पा सकता है। मसलन ये है कि इंसान घर में दाखिल होते वक्त कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ को पढ़ ले और घर वालों को सलाम करे तो अल्लाह तबारक तआला उसकी वजह से फ़राखी अता फरमाता है, बड़ा करम फरमाता, बड़ा फ़ज़ल फरमाता है।
तो आज चूँकि मैंने इब्तदा में टॉपिक हमारा कर्ज़े के हवाले से रखा था, तो उसमें से बाज़ वज़ाइफ़ मैंने जिक्र किए थे, बाज़ फिर दोहरा देता हूँ कि अगर बाद नमाज फ़जर ये दुरूद शरीफ जो मैं बयान करता हूँ, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व इत्रतिही बिअदद कुल्लि मालूमिन लक 100 मरतबा पढ़े, और उसके बाद 500 मरतबा या मुनइम पढ़े, तो इंशाअल्लाह तबारक तआला उसकी बरकत से कर्ज़ा उतर जाता है। तो इंशाअल्लाह तआला अभी एक ब्रेक का वक्त हुआ है, हम हाज़िर होते हैं एक ब्रेक के बाद, इंतज़ार कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह वबरकातुह। एक यूके से हमारे साथ कॉलर, देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम हुमैरा है और मुझे अपनी बेटी के रिश्ते के सिलसिले में पूछना था कि मैं क्या पढ़ूं उसके लिए। अच्छा अच्छा मेरी बहन, देखिए मेरी बहन, रिश्ते के लिए अपनी बेटी के आप सूरह यासिन की आयत नंबर 36 है, उसको ईशा के बाद 41 टाइम्स पढ़ें। ये भी एक रिश्ते का वजीफ़ा है, और भी सूफिया इकराम ने इसके वज़ाइफ़ बताए हैं, जैसा कि सूरह आले इमरान की आयत नंबर 154 है, जिसे आयत खुतबे शुमाली कहते हैं। ये लकड़ी की कंघी ले ली जाए या दांत की, हाथी दांत की बनी हुई कंघी ले ली जाए, उस पर 11 मरतबा इस आयत तैयबा को पढ़कर दम कर दिया जाए, और उस कंघी से सिर्फ इस कंघी को सिर्फ लड़की इस्तेमाल करे, कोई और इस्तेमाल ना करें। रोज़ाना कम से कम एक मरतबा ज़रूर यूज़ कर लें, तो इंशाअल्लाह तबारक तआला उससे भी रिश्ता हो जाता है, और इसके और भी वज़ाइफ़ हैं। इंशाअल्लाह कभी हम मुस्तकिल प्रोग्राम करेंगे। हमारे साथ कॉलर, देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मैं मोहम्मद बात कर रहा हूँ दुबई से। माशाल्लाह बहुत प्यारा नाम है। मुझे बस आपसे ये गुजारिश ही पूछना था कि इस्तखारे, जैसे मैं चाहता हूँ कि ज़्यादातर उनमें इस्तखारा निकालूँ। जी जी जी। तो जो है वो मुझे कोई ऐसे, मतलब ऐसा, एक तो वो रात वाला तरीका होता है जो कि आप पढ़ के सो जाएं और उसके बाद उसका इशारा मिलता है। जी जी। लेकिन ऐसा कोई है जो रोजमर्रा में जो है वो कर ले, तो ताकि थोड़ा आसानी के साथ आ जाए, अल्लाह से मशवरा भी हो जाए और जो है वो आसानी के साथ हो भी जाए। दे मैं इंशाल्लाह अर्ज़ करता हूँ मोहम्मद भाई। देखिए इस्तखारे के हवाले से मैंने गुज़िश्ता जो प्रोग्राम किया था ख़ास इसी हवाले से किया था, तो वो बुज़ुर्गों ने एक बात को मालूम करने का तरीका बताया था, वरना यही दुआ इस्तिखारा अगर आप सुबह दो रकात नवाफिल पढ़ के इस दुआ को पढ़ लें, तो आपके दिन भर जितने काम होंगे इंशाल्लाह वो इस दुआ की बरकत से इस्तिखारे के मुताबिक होंगे। बस इतना होगा कि आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन आपके काम जो है इंशाल्लाह ताला उसमें अल्लाह का फ़ज़ल ख़ास शामिल हो जाएगा। लेकिन उसके अलावा बहकी की एक रवायत है, अगर फ़ौरी तौर पर किसी काम का इस्तिखारा करना है तो बहुत मुख्तसर सी दुआ है, अल्लाहुम्मा खिरली वख्तिरली। ये दो अल्फाज़ हैं, अल्लाहुम्मा खिरली वख्तिरली। आंखें बंद करें, हदीस शरीफ में आता है, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु को आपने इरशाद फरमाते हैं, अनस जब भी तुम्हें कोई काम दरपेश हो, तुम इस्तखारा करना चाहते हो, तो आंखें बंद करके इन दो अल्फाजों को अल्लाहुम्मा खिरली वख्तिरली 7 दफ़ा पढ़ो, और उसके बाद अपने दिल में गौर करो कहाँ पर तुम्हारे दिल में पहला ख्याल आता है, तो जो पहला ख्याल आए वही तुम्हारे लिए इस्तखारे का जवाब है, तुम उस पर अमल कर लो। तो ये बहुत आसान तरीक़ा है और हदीस शरीफ से साबित है, नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत को उसका मशवरा दिया है। तो बहन हुमैरा ने अपनी बेटी के रिश्ते के हवाले से पूछा था, तो मैंने उस हवाले से दो वजीफ़े बयान किए थे, एक तो सूरह यासिन की आयत नंबर 36, और उसके अलावा फिर मैंने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरह आले इमरान की आयत नंबर 154, जिसे आयत कुतुब कहते हैं, वो 11 मरतबा कंघे पर दम करके इस्तेमाल करने से। तो उसके अलावा और भी इंशाल्लाह मैं वजीफ़ा अर्ज़ करूँ। अभी हमारे साथ कनाडा से एक कॉलर, देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि तआला बरकातुहू। जी मेरे बहन, मैं सैयद रूहान के लिए बारे में मालूम कर रही हूँ। ये बच्चे की उम्र 8 साल है तकरीबन, पैदाइश से ही इसको और वालदा का नाम माहिरा मंजूर है, मंजूर तो है। उसको खून के कुदरती खून खून जमता नहीं है, इसके लिए उनको ट्रीटमेंट लेना पड़ता है मुस्तकिल, तो कोई आप कुछ बताएंगे तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह खैर करे। जी इंशाल्लाह ताला मैं आपको बताता हूँ मेरी बहन, इंशाल्लाह अल्लाह उनको शिफा देगा और अल्लाह ताला बड़ा फ़जल फरमाएगा। देखें खून के हवाले से जैसे जो भी बीमारी हो उसमें सूरह जिन बहुत ज़बरदस्त है, सूरह मुजम्मिल शरीफ बहुत ज़बरदस्त है, तो चाहें तो आप सूरह जिन को ईशा के बाद 7 मरतबा पढ़ें और पानी पे दम करके बच्चे को पिला दें, और इस अमल को 21 डेज़ कंटिन्यू रखें,
और अगर आप चाहती हैं सूरह मुजम्मिल से इसका इलाज करना, तो सूरह मुजम्मिल शरीफ़ इशा के बाद 11 मरतबा पढ़ें और पानी पे दम करके बच्चे को पिला दें। मगरिब के बाद भी दम करके पिला सकती हैं, लेकिन इस अमल को भी कम से कम आप 21 डेज़ जारी रखें, तो इंशाल्लाह तबारक व तआला उस बच्चे को फ़ायदा होगा। फिर उसके अलावा ला इलाज बीमारी के लिए सूरह कमर की आयत नंबर 10 है, सूरह कमर की आयत नंबर 10 है, उस वो बीमारी जिसका इलाज नहीं मिल रहा उसके लिए आप इसको रात में क़िबला रुख होकर आसमान, बल्कि 313 मरतबा पढ़ें और आसमान पे दम करें और उसके बाद फिर मरीज़ पे दम कर दें या मरीज़ ख़ुद कर ले, बच्चे को वो आयत याद करा दी जाए, तो 21 दिन इसको अमल करें तो इंशाल्लाह तबारक व ताला उससे ला इलाज अमराज का भी इलाज हो जाता है। हमारे साथ कॉलर देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मैं मुझे तौकीर अहमद वारसी के बारे में पूछना था, उनकी माँ का नाम खदीजा बानो है। जी, जी। और आपने उनके लिए दुआ भी बताई थी, लेकिन मुझे ये पूछना है कि मैं एक बार अगर दम करके रख दूँ तो रोज उनको दे सकती हूँ? मेरी बहन, क्या उनको प्रॉब्लम है बच्चे को? नहीं नहीं, बच्चे नहीं है वो, मेरे अच्छा, हस्बैंड है। अच्छा, वो अच्छा। उनको आपने सेहर का बताया था। जी जी, वो 81 नंबर आयत। जी आप बल्कि हाँ, बिल्कुल आप उनको पढ़ के दे सकती हैं और वो रोज़ाना उस पानी को पी लें, अल्लाह ने चाहा तो उसे बहुत फ़ायदा होगा। और या हक को या मुमीतू भी उनको बता दें कि डेली वो खुद 1000 मरतबा पढ़ें, कम से कम ये इसम तो आदमी पढ़ सकता है, चलते फिरते उठते बैठते वज़ू बेवज़ू हर हालत में इस इसम को पढ़ा जा सकता है, या हक या मुमीतू को, तो इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला हर किस्म की नहूसत को दूर फरमा देता है। देखिए अल्लाह ताला के अस्मा में बड़े राज हैं। जब हम अल्लाह ताला को हक कह के पुकारते हैं या अल्लाह की किसी भी सिफत को याद करके रहमान कह के पुकारते हैं, रहीम कह के पुकारते हैं, तो अल्लाह जल्ले शानुहु की वो सिफत हमारी हम पे तजल्ली करती है। और जाहिर सी बात है, जब हक कह के पुकारेंगे हक की तजल्ली होगी तो बातिल सब मिट जाता है। खुद कुरान में अल्लाह फरमाता है, जाल हक व ज़हक़ल बातिल, इन्नल बातिल काना ज़हूका, हक आ गया बातिल मिट गया, बेशक बातिल मिटने ही के लिए है। तो या हक या मुमीतू, जो भी इस वजीफ़े को अपनाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला इसकी बरकत से उसको तमाम किस्म के शैतानी असरात से महफूज फरमाता है, जादू असरात से महफूज फरमाता है और उसको दुनिया की मोहब्बत उसके दिल से निकालता है। हमारे साथ एक कॉलर है, देखते हैं कौन है, लंदन से हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। जी मेरी बहन। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम सलाम। आप अपने टेलीविजन की आवाज़ को बंद कर दीजिए तो फिर। अस्सलाम। अच्छा अच्छा जी फरमाइए। जी अच्छा जी मेरी बहन पूछिए, बताइए क्या मसला। मुझे कुछ सवाल करना था। आवाज़ बंद कर दो मैं जहाँ लंदन से बात कर रही हूँ। जी मेरे भाई। तो कुछ दिन पहले किसी ने बताया कि हमारे घर में 80 का कुछ है सिलसिला। अच्छा अच्छा। बच्चों में भी और हम में भी, वो उसके लिए काफी कर रहे हम सारा कुछ। हाँ जी। तो ठीक है मेरी बहन, मैं आपकी बात समझ गया हूँ। इंशाल्लाह ताला कोई बात नहीं, अल्लाह ताला उसको दूर फरमाएगा उस तकलीफ़ को इंशाल्लाह ताला। कुरान में बहुत ताकत है, काला हो पीला हो जो भी हो, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद नूर है, उस नूर के ज़रिए सारे बातिल को ख़त्म किया जा सकता है। तो आपके घर पे आसेब है तो उसके लिए मैं दो वजीफ़े ज़िक्र करता हूँ। एक तो एक सूरह बकरा की 3 दिन तिलावत करवाई जाए घर में, सूरह बकरा पूरी पढ़ी जाए एक नशिस्त में बा आवाज़ बुलंद और पानी पे दम कर कर उस पानी को घर में चारों तरफ छिड़का जाए, उस दीवारों पे छिड़क दें चारों तरफ, 3 दिन ये काम करें। उसके बाद फिर सूरह जिन का वजीफ़ा मुस्तकिल जारी रखें, रोज़ाना 7 दफ़ा ईशा के बाद पढ़ें और पानी पे दम कर कर वो पानी सब घर वालों को भी पिलाएं, ख़ुद भी पिएं और पानी घर की दीवारों पर छिड़क भी दें। जैसा भी कोई खबीस आसेब जो भी कुछ है इंशाल्लाह ताला ये 21 दिन उसको कंटिन्यू रखें तो इंशाल्लाह तबारक व तआला वो आपको बहुत फ़ायदा होगा, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। हमारे साथ कॉलर है, देखते हैं कौन है। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
वालेकुम अस्सलाम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम मेरी बहन। जी मैं यूके से बात करूँ, मेरे वीजे का मसला है। मैं काफी टाइम से अप्लाई किया पर हमेशा रिफ्यूज हो जाता है, उसके लिए पढ़ने के लिए कुछ बता। अच्छा, वजीफे का मसला हल नहीं हो रहा। वीजे का? जी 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 जी, इंशाल्लाह ताला मैं आपको इसके लिए वजीफा बताता हूँ। देखिए, अपने मकासद की तकमील के लिए, हसूल मकासद के लिए, एक तो वही आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 137, फसयकफी का हुमुल्लाहु वहुवस समीउल अलीम, यह आयत का आखिरी हिस्सा है। इसको ईशा के बाद 180 मरतबा पढ़ें और बाकायदगी से पढ़ते रहें। दूसरा है कि सूरह यासीन शरीफ, ये मकासद की तकमील के लिए लाजवाब हदीस शरीफ में आता है। जो सुबह उसको एक मरतबा पढ़ लेता है तो शाम तक उसका कोई काम नहीं रुकता, और जो शाम को एक मरतबा पढ़ लेता तो सुबह तक उसका कोई काम नहीं रुकता। उसके अलावा हसबुनल्लाहु व नियमल वकील, 450 मरतबा सुबह पढ़ें, 450 मरतबा शाम को पढ़ें, इतना ही जुमला। हसबुनल्लाहु व नियमल वकील, ये कुरान की आयत है। तो इसकी बरकत ये होती है कि हदीस शरीफ में आता है कि कोई अगर सुबह 9 मरतबा हसबुनल्लाहु व नियमल वकील कह दे कि अल्लाह मेरे लिए काफ़ी व बेहतरीन मददगार है, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मुझे शाम तक उसका काम रोकने में हया आती है कि उसने मुझे इन नामों से याद किया। और अगर शाम को रात को पढ़ ले तो सुबह तक उसका काम कोई नहीं अटकता। अल्लाह फरमाता है मुझे हया आती है इस बंदे के काम को रोकने में कि इसने ये कलिमात कहे हैं। तो मेरी बहन, आपका वजीफे का मसला कोई भी जायज़ काम हो, आप 450 मरतबा हसबुनल्लाहु व नियमल वकील सुबह पढ़ें, 450 मरतबा शाम में पढ़ें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके तमाम काम जो भी अटके हुए रुके हुए हैं वो पूरे हो जाएंगे। तो हमारे साथ एक और कॉलर देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है कारी साहब? जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई। जी सर, मैं सऊदीया से अब्बास अर्ज कर रहा हूँ। अच्छा अच्छा, सऊदीया से अब्बास भाई। जी सर, पूछना था कि जब इंसान को कब्र में, जब मर जाएंगे, फौत हो जाएंगे, कब्र बनाने जाएंगे, तो दफनाने के कौन सा वक्त होगा जब साहब के लिए फरिश्ता आएगा और क्या सवाल पूछे जाएंगे सर? तो मेरे ख्याल इम्तहान लेना चाहते हैं कि कारी साहब को ये पता है या नहीं पता। कोई बात नहीं, मैं आपको अर्ज़ कर देता हूँ। हदीस शरीफ में आता कि जब मुर्दे को दफन करते हैं, उसको दफना के जाते हैं, तो फरिश्ते आ जाते हैं, वो असर का वक्त होता है। असर का वक्त होता है, असर का समा होता है। जो मोमिन होता है, जैसे ही देखता असर का वक्त होता, कहता मेरी नमाज का वक्त हो गया, छोड़ो मुझे, मुझे नमाज़ पढ़ने दो। तो वो बताते हैं कि भाई तुम दूसरी जगह पर हो। और इसीलिए बाज़ हज़रात जो है वो असर से मग़रिब का रोज़ा रखते हैं, यानी उसमें कुछ खाते पीते नहीं, इसी नियत के साथ कि असर के वक्त में हमें इन चीज़ों की तलब ना हो, वरना कब्र में भी ये चीज़ें हमें याद आएंगी। तो वो असर का वक्त होता है। बहरहाल, आज हमारे पास ये आखिरी कॉलर थे सऊदीया से अब्बास भाई। अल्लाह तबारक व तआला हम सब के मसाइल को हल फरमाए, सब की परेशानियों को दूर फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे प्रोग्राम औराद व वज़ाइफ़ ये आपके रूहानी जिस्मानी तमाम मसाइल के हल के लिए है, क्योंकि कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में अल्लाह ताला खुद फरमाता है, वनज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मोमिनीन। हम इस कुरान में नाजिल करते हैं वो जो मोमिनीन के लिए शिफा और रहमत है। तो इससे हमारे रूहानी मसाइल का भी हल किया जा सकता है, जिस्मानी मसाइल हों तो उनका भी हल किया जा सकता है। लेकिन ज़ाहरी तौर पर अगर कोई जिस्मानी मर्ज़ है उसकी दवा लेते रहें, और साथ में कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की जो आयतें हम आपको बताते हैं उनका विर्द करते हैं, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह तबारक व तआला हर किस्म की परेशानियों को, तकालीफ को दूर फरमा देता है। और चूँकि अब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, हर पीर को रात 9 बजे इस प्रोग्राम का देख सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।